बारिश के सीजन में वाटरफॉल कैसे दिखता है। आज चलते हैं अशुरघाटी वाटरफॉल को। यह है हम लोग का मयूरभंज जिला का रायरंगपुर से आपको जाना पड़ेगा। सनी रोड गोरुमाहिसानी रास्ता में जाने से आपको सुंडल ग्राम मिलेगा। सुंडल से आपको राइट लेना है। वहाँ पर बोर्ड दिया हुआ है आपका, वहाँ से बोर्ड देख के आप जाना सीखेंगे। एक ही रास्ता है अशुरघाटी वाटरफॉल। तो हम लोग जा रहे हैं, आप देखते रहिए वीडियो को और आपको नज़ारा व्यू दिखाते रहेंगे। बहुत सुंदर व्यू है। बारिश का सीजन व्यू भी बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप लोग को पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड्स हम लोग पहुंच गए सुंडल ग्राम और अभी ये साइन बोर्ड लगा हुआ है। हाँ, साइन बोर्ड लगा हुआ है। यहाँ से राइट मुड़ना होगा। क्या लिखा? अशुरघाटी जलप्रपात। हाँ, अशुरघाटी वाटरफॉल। हाँ, अभी जा रहे हैं अशुरघाटी वाटरफॉल। बारिश भी गिर रहा है और बारिश का मज़ा लेते हुए जा रहे हैं। अभी तो खेती बाड़ी का भी सीजन है, तो देखिए चारों तरफ हरा भरा दिख रहा है। बहुत सुंदर नज़ारा है। बारिश गिर रहा है, उसका व्यू भी बहुत अच्छा है। हिल सब भी धुआं निकल रहा है हिल से, मतलब बारिश से पूरा एकदम से मौसम को क्लीन कर दिया है। तो आगे देखें कि क्या क्या व्यू हम लोग को मिलता है। आपका साथ शेयर ज़रूर करेंगे और चलिए आगे देखते हैं क्या क्या व्यू मिलता है हम लोग को। देखते रहेंगे। अशुरघाटी वाटरफॉल ये है आपका स्टॉपेज। यहाँ से आपको हनुमान जी का मूर्ति है, यहाँ पर हम लोग स्टैंड करेंगे। यहाँ पर गाड़ी पार्किंग करेंगे, फिर आगे जाएंगे और देखेंगे व्यूज।
चारों तरफ पानी के अंदर आने।